सुनो सुनो, सुना होगा ना आपने, जंगल तो राजों से भरे पड़े हैं। कुछ मजेदार बातें जानने के लिए तैयार हो? क्या आपको पता है कि जंगल हमारी धरती के 31% हिस्से पर फैले हुए हैं? वो 80% से भी ज्यादा जमीनी जानवरों और पौधों का घर है। कितनी बायोडायवर्सिटी है ना? और ये लो, अमेज़न रेन फॉरेस्ट दुनिया की 20% ऑक्सीजन बनाता है। कोई ताज्जुब नहीं कि इसे धरती के फेफड़े कहते हैं। अब ये मजेदार बात है, कुछ पेड़ हजारों साल तक जी सकते हैं। सबसे पुराना पेड़ 4800 साल पुराना है। जरा सोचिए कितनी कहानियां सुना सकता होगा वो। तो अगली बार जब आप कुदरत में घूमने जाओ, याद रखना, आप बड़े बुजुर्गों के बीच चल रहे हो। खोजते रहो और जंगली बने रहो।